जब माता सीता का हरण हुआ तो पक्षीराज जटायु उन्हें बचाने के लिए सामने आते हैं, लेकिन रावण उनके पंख को काटकर उनकी हत्या कर देता है। लेकिन क्या आपने कभी ये सोचा है कि पक्षीराज जटायु माता सीता को जानते कैसे थे जो उन्हें बचाने के लिए चले गए? देखो, राजा दशरथ और जटायु दोनों मित्र थे और जब भगवान राम को वनवास हुआ तो उनकी मुलाकात जटायु से हुई। और जब राम जी ने अपना परिचय देते हुए ये कहा कि मैं राजा दशरथ का पुत्र हूँ, तो जटायु उन्हें पहचान गए। और यही कारण था कि जब माता सीता का हरण हुआ तो उन्हें बचाने के लिए पक्षीराज जटायु ने अपने प्राण का बलिदान दे दिया। और लास्ट में जटायु जी के लिए ये कहना चाहूंगा कि अन्याय के विरुद्ध लड़कर हारने वाला पराजित नहीं, प्रेरणा बनता है। बात सही लगी तो कमेंट में जय श्री राम जरूर लिखना।